दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बगल में आएगा बेल आइकन, उसको प्रेस कर लीजिए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। और अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक बटन को प्रेस करके लाइक कर लीजिए ताकि हर टेक से रिलेटेड वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड उज्ज्वल बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल गाइड फॉर टेक उज्ज्वल में। दोस्तों यहां पर देख रहा हूं जियो फोन 3 को लेकर मारा मार मची है भैया कि जियो फोन 3 हम यहां से बुक कर लें, वहां से बुक कर लें, वहां से बुक कर लें, इधर से बुक कर लें, इतने में बुक कर लें, कब बुक कर लें, कहां से कर लें, क्यों कर लें। मतलब फैला हुआ है हर जगह और लोग जियो फोन 3 के पीछे मतलब तड़प रहे हैं, मतलब कटी मछली जैसा लोग तड़प रहे हैं यार कि कहां से हम बुक करें यार, हमें भी 4000 रुपए में बेहतरीन स्मार्टफोन चाहिए। तो मैं दोस्तों आप लोग को बताने वाला हूं जियो फोन 3 को जो स्पेसिफिकेशन अभी जो लीक्स में निकल के आए थे कि इसमें ये स्पेसिफिकेशन होने वाला है, वो स्पेसिफिकेशन होने वाला है, और लोग उसी को देख के जियो फोन 3 बुक कराने को सोचने लगे थे और लोगों ने तो फेक कर भी दिया है, लोगों के पैसे भी चले गए हैं। लेकिन मैं आप लोग को एक जेन्युइन स्मार्टफोन बताने वाला हूं जो कि बजट से भी बजट में है, मतलब लोएस्ट बजट आप फोन कह सकते हो। और भैया स्पेसिफिकेशन प्राइस के हिसाब से जबरदस्त हैं। तो हम इसकी करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। हालांकि हम अनबॉक्सिंग पहले भी कर चुके हैं इसकी, लेकिन हम इस वीडियो को अलग इसलिए बना रहे हैं ताकि जो जियो फोन 3 को लेकर जो दिमाग में माइंड सेट कर रखे हैं उनका माइंड हम थोड़ा सा हटा सकें कि भैया पैसा बर्बाद कर रहे हो, बुकिंग 1500 रुपए में दे रहे हो, बाकी मार्केट में अभी भी बहुत ही बेहतरीन स्मार्टफोन आपको 4000 रुपए तक मिल जाएगा। और अनबॉक्सिंग दिखाएंगे और आपको बताएंगे कि क्या आपको ये लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, पूरा फुल अनबॉक्सिंग देके दिखाएंगे आपको। साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी मैं बताना चाहूंगा कि जो मैं आपको फोन बता रहा हूं ये आप खरीद भी सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो सब कुछ जानने के इस वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं का स्मार्टफोन। जी हाँ दोस्तों, ये है स्मार्टफोन। अब बेसिकली दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ, ये स्मार्टफोन आप देख सकते हो सामने इनफोकस लिखा हुआ है, इनफोकस कंपनी की तरफ से आता है। A3 दोस्तों इसका यहाँ पर मॉडल मिल जाता है। और अगर मैं बात करता हूँ बैक साइड में, तो बैक साइड में आपको कौन सा कलर देखने को मिलता है, ये एक ब्लैक कलर का फोन है। और आप देख सकते हो सब कुछ यहाँ पर मेंशन किया गया है। क्या फीचर देखने को मिलते हैं, 13 मेगापिक्सल का यहाँ पर कैमरा मिल जाता है, 2 मेगापिक्सल के यहाँ पर ब्यूटी कैमरा मिलता है, 13+2 मतलब डुअल कैमरा दिया गया है, 8 मेगापिक्सल के यहाँ पर फ्रंट सेल्फी दी गई है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि 2 पॉइंट कर्व्ड ग्लास भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है और ये HD डिस्प्ले 5.2 का मिल जाता है। फ्रंट फिंगरप्रिंट यहाँ पर स्मार्ट यहाँ पर सेंसर भी दिया गया है, जैसे कि अपने फिंगर से लॉक कर सकते हो। कार्ड यहाँ पर आप देख सकते हो प्रोसेसर जो लगा है वो A53 लगा है, 1.3 गीगाहर्ट्ज का क्वाड कोर प्रोसेसर है और 3000 mAh की बैटरी है। बेस्ट स्मार्टफोन अगर मैं बात कहूँ यहाँ पर आपको मिल जाता है और आपको ब्रांडिंग मिल जाती है बेसिकली दोस्तों आगे पीछे और साइड में। और बेसिकली अगर बात करता हूँ यहाँ पर ऊपर साइड में क्या लिखा गया है, तो वही ब्लैक कलर मेंशन यहाँ पर किया गया है। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ नीचे साइड में, तो यहाँ पर नीचे आपका जो भी कंटेंट है, बॉक्स कंटेंट और जो भी इसकी सार वैल्यू है आप कह सकते हो, जो भी प्राइस है वो मेंशन किया गया। अभी मैं आगे यहाँ पर आप लोग को बताऊंगा। तो चलिए जल्दी से इसको हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं। और यहाँ पर जो इसका कट है वो मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। तो मैं पहले इसको यहाँ पर इसका जो कट है वो मैं इसको ओपन करता हूँ, इसके कट को। हम इसके कट को यहाँ पर कर लेते हैं ओपन। और आप देख सकते हैं मैंने इसके कट को कर लिया है ओपन। और अब हम इसको यहाँ पर ओपन करते हैं। तो जैसे आप मैं इसको ओपन करता हूँ तो सामने की तरफ आपको यहाँ पर फोन मिल जाता है रखा हुआ, आपको सामने की तरफ यहाँ पर फोन मिलता है। उसके बाद अगर मैं फोन को रखता हूँ साइड में और नीचे की तरफ अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि बॉक्स कंटेंट क्या मिलता है, तो बॉक्स जैसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पर A53 मॉडल मिल जाता है, क्विक स्टार्ट गाइड यहाँ पर मिलती है। साथ ही यहाँ पर आपको एक सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है, बॉक्स के अंदर यहाँ पर आपको सिम इजेक्टर टूल मिलता है। उसके बाद यहाँ पर आपको चार्जर देखने को मिल जाता है, इन फोकस का ही यहाँ पर आपको चार्जर देखने को मिल जाता है। अब अगर बात करते हैं, आप रेटिंग भी यहाँ पर इसकी पढ़ सकते हो कि किस रेटिंग का यहाँ पर आपको ये चार्जर देखने को मिलता है, तो आप ये देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ तो ईयरफोन्स तो मुझे नहीं लग रहे हैं। और यहाँ पर आपको एक केबल मिल जाती है जो कि एक माइक्रो USB केबल है, ना कि टाइप C केबल है। तो ये कुछ चार्जर है और ये माइक्रो USB केबल है। तो बॉक्स कंटेंट हमने आपको दिखा दिया है और हमने रख दिया है बॉक्स को साइड में। अब यहाँ पर बारी है फोन की, जो सबसे मेन एक्साइटिंग पार्ट होता है वीडियो का। तो आप देख सकते हो ये है, आपको फोन मिल जाता है और इसमें फिंगरप्रिंट जो स्कैनर दिया गया है वो फ्रंट साइड में दिया गया है। सामने की तरफ यहाँ पर मेंशन किए गए हैं फीचर्स। बेसिकली दोस्तों कौन से फीचर मिल जाते हैं, तो 13+2 मेगापिक्सल मिलता है, 2.5D कर्व ग्लास मिलता है, 5.2 HD डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, 8 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको कैमरा देखने को मिलता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर फ्रंट में आपको मिल जाता है। ये बैक बटन है और यहाँ पर आप टच करोगे तो मतलब आप समझ सकते हो। बाकी यहाँ पर फ्रंट कैमरा आपको ऊपर देखने को मिलता है 8 मेगापिक्सल का और यहाँ पर आपको सेंसर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपका जो कॉल पिकअप माइक होता है वो आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर स्पीकर मिल जाता है। उसके बाद आप देख सकते हो बैक साइड में इसके 2
आप कह सकते हो कैमरे दिए गए हैं, डुअल कैमरा है बेसिकली दोस्तों। एक 13 मेगापिक्सल का है और एक यहाँ पर आपको जैसे बताया कि 2 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। बैक साइड में एलईडी यहाँ पर फ्लैश लाइट देखने को मिल जाती है। नीचे साइड में इसका स्पीकर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर माइक्रो एसडी पोर्ट देखने को मिल जाता है और आपका यहाँ पर माइक देखने को मिल जाता है। 3.5 mm यहाँ पर जैक भी देखने को मिल जाता है और ऊपर और बैक साइड में अगर मैं बात करूँ तो सिम इजेक्टर टूल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, अगर मैं ध्यान से यहाँ पर आपको दिखाता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है। अगर इधर साइड में अगर मैं बात करता हूँ राइट हैंड साइड में, तो यहाँ पर आपको पावर अप बटन देखने को मिलता है और डाउन बटन देखने को मिल जाता है। तो अब चलिए जल्दी से मैं दोस्तों यहाँ पर इसमें जो रैपर साइड में लगा हुआ है इसको रिमूव कर लेता हूँ। तो इसको रिमूव कर लेता हूँ मैं पहले, और मतलब एक्साइट बात है, अच्छी फीलिंग आती है यार। ये रैपर्स जो इसमें लगे रहते हैं इनको रिमूव करने में एक अलग ही मजा है यार, मन होता है इसी को रिमूव करते रहें। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसा कुछ लुक देखने को मिलता है। बैक साइड में इनके फोकस ब्रांडिंग मिल जाती है और आपको कुछ ऐसा ये लुक देखने को फ़ोन का मिलता है आगे पीछे से और नीचे से, और आप देख सकते हो साइड लुक, ये सब आपको देखने को मिल जाता है। अब मैं चलिए पहला यहाँ पर फर्स्ट बूट कर लेता हूँ फ़ोन को, और फर्स्ट बूट करने के बाद आपको कैसा लुक देखने को मिलता है। तो जैसे आप फर्स्ट बुक करें बूट यहाँ पर मैं करूँगा तो इन फोकस और पावर बाय एंड्रॉइड लिख के यहाँ पर देखने को मिल जाता है। उसका जल्दी से इसको ओपन हो जाने देता हूँ और फिर मैं इसको सेटअप कर लेता हूँ कि आखिर में कैसा क्या देखने को मिलता है। जल्दी से इसको सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद आपको मैं इसके फीचर्स दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर फ़ोन को मैंने फर्स्ट बूट कर लिया है और फर्स्ट बूट करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर टच रिस्पांस की, तो टच काफ़ी अमेजिंग और फ़ोन काफ़ी लाइट वेटेड है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर फ़ोन की जो लाइट वेटनेस होती है, मतलब आप फ़ोन हाथ में कैरी करो तो आपको हैवी ना लगे, तो बहुत लाइट वेट है यार फ़ोन का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर काफ़ी अच्छा टच रिस्पांस भी, अगर मैं हल्का से टच कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो रिस्पांस यहाँ पर काफ़ी अच्छा मिल रहा है। उसका दोस्तों मैं यहाँ पर बात करता हूँ नोटिफिकेशन पैनल की, तो कुछ नोटिफिकेशन पैनल आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिल जाता है, जिसमें कि आपको सभी मोड मिल जाते हैं। वाईफाई और बैटरी का परसेंटेज भी यहाँ पर शो कर रहा है, हालांकि टाइमिंग अभी गलत शो कर रहा है क्योंकि मैंने सेटअप नहीं किया है जल्दी में। उसका दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पर आपको कैमरे का ऑफ सेटअप देखने को मिल जाता है। ये आपको कैमरा कुछ देखने को मिल जाता है और इस कैमरे की क्वालिटी भी ठीक ठाक है। अगर मैं प्राइस रेंज के हिसाब से क्वालिटी देखूं तो ठीक है, और यहाँ पर वीडियोस भी मैंने रिकॉर्ड की तो वीडियो भी काफ़ी अच्छी रिकॉर्ड हो रही है। हालांकि उतनी डिटेलिंग नहीं मिलेगी क्योंकि अब आप भी जानते हो कि बजट से भी नीचे, मतलब 4000 4500 का फ़ोन यार कुछ होता नहीं है, लेकिन तब भी परफॉर्मेंस सब कुछ फीचर्स हैं, आप फोटो से क्लिक कर ही सकते हो। तो यहाँ पर ये मिल जाता है कैमरा सेटअप, फिंगरप्रिंट भी यहाँ पर आपको सामने की तरफ दिया ही गया है। उसके बाद दोस्तों अगर बात करता हूँ यहाँ पर ये मेनू आपको देखने को सब मिल जाते हैं। और यहाँ पर अगर बात करता हूँ तो जो अलग, मतलब जो कह सकते हो कि जो फर्जी के जो ऐप होते हैं, जो खराब ऐप्स होते हैं, जो कि मतलब किसी का मतलब नहीं होता है, खराब ऐप जो होते हैं वो इंस्टॉल नहीं है इसमें। सब जो ऐप इंस्टॉल पहले से मिलते हैं वो काफ़ी यूजफुल एप्लीकेशन है, और कोई भी यहाँ पर एप्लीकेशन एक्स्ट्रा एप्लीकेशन इंस्टॉल पहले से नहीं मिलता है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी यहाँ पर यूट्यूब आपको इंस्टॉल देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ कुछ सेटिंग में लेके जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या फीचर्स देखने को मिलता है अबाउट फ़ोन में। तो आप देख सकते हो दोस्तों ये है इसका अबाउट फ़ोन। एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है एंड्रॉयड वर्जन, यहाँ पर आपको मिलता है यहाँ पर नौगढ़ देखने को मिल जाता है, काफ़ी अच्छा है। अगर मैं बात करता हूँ फिंगरप्रिंट भी आपको सेटअप करके दिखा देता हूँ कि कैसे वर्क करता है। तो मैं यहाँ पर फिंगरप्रिंट अगर आपको दिखा देता हूँ, फिंगरप्रिंट प्लस पैटर्न के साथ मैं यहाँ पर सेटअप करता हूँ। तो रिक्वायर्ड पैटर्न स्टार्ट, तो मैं पैटर्न यहाँ पर ये डाल देता हूँ और कंफर्म, फिर मैंने यहाँ पर ये डाल दिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं फिंगरप्रिंट सेटअप करता हूँ। तो आप देख सकते हो कैसे मतलब ये वर्क करता है, फास्ट काम करता है या नहीं करता है, वो भी मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि आखिर में भैया फिंगरप्रिंट कैसा काम कर रहा है। तो अगर मैं फ़ोन को लॉक करता हूँ और फिर ओपन करता हूँ और स्वाइप करता हूँ तो यह पैटर्न मांगेगा। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो ये ऐसे ओपन हो जाएगा। और अगर बात करता हूँ ऑटोमेटिक लॉक करने की, तो मैंने फिंगरप्रिंट लगाया और ये लॉक, ये देख सकते हो, मतलब ऑफ करने की भी, हमें टच करने की भी जरूरत नहीं हो रही है। पहले तो मैं टच करके खोल रहा हूँ तब तो ये ऑन हो ही रहा है, और अगर मैं बंद करके भी खाली टच कर रहा हूँ तो ये ओपन हो रहा है।
तो काफी अच्छा है यार बजट में। और क्या लोगे, आपको फिंगरप्रिंट सिक्योरिटी मिल रही है 4,500 रुपए में, 5,000 रुपए में। तो मेरे हिसाब से बेस्ट फोन है अगर आप चाहते हो एक बजट स्मार्टफोन। कैमरा भी अच्छा है, डुअल कैमरा है, फ्रंट में भी 8 मेगापिक्सल का है और आराम से आप सब कुछ चीज़ें यहाँ पर कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा है। और अगर आप बाय करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी मैंने सभी फीचर्स आपको बता ही दिए इसके। और अगर मैं और साथ साथ दोस्तों अगर मैं यहाँ पर इसका सिम इंजेक्टर निकाल के दिखाता हूँ कि आखिर में कैसा आपको वो मिल जाता है, सिम ट्रे मिलती है। तो मैं सिम ट्रे अगर यहाँ पर इंजेक्ट करके निकालता हूँ तो यहाँ पर आपको काफ़ी सही मिल जाता है। मतलब आप एक सिम और एक एचडी कार्ड लगा सकते हो या आप 2 सिम और एचडी कार्ड लगा सकते हो। तो काफ़ी सही चीज़ है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये चीज़ देखकर। तो आप बताइए कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा, क्या फीचर आपको इसका अच्छा लगा। और प्राइस तो आपने देख ही लिया था। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। अब इसको कैसे आप जीत सकते हो, बेसिकली आप कैसे इसको विन कर सकते हो, मैं आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप इसको यहाँ पर जीत सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट में। मतलब कुछ नहीं करना है, बस थोड़ी सी चीज़ें आपको करनी है और आपको ये फ़ोन मेरी तरफ से फ्री में मिल जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हो कि यार ये है फोन और मुझे नहीं लगता आपने इसकी अनबॉक्सिंग देखी है और इसके स्पेसिफिकेशन आपको नहीं पसंद आए होंगे, मुझे ऐसा लगता नहीं है। तो ये दोस्तों फोन आपको इनफोकस की तरफ से मिल जाता है, डुअल कैमरा मिल जाता है, बैग भी यहाँ पर टफ मिलता है और स्क्रीन भी आपको ऑलमोस्ट बेहतरीन देखने को मिल जाती है। और 4,000 का फोन है, इससे ज्यादा क्या लोगे यार। हर चीज अवेलेबल है, सब कुछ अवेलेबल है, बढ़िया चल रहा है, बढ़िया कैमरा चल रहा है। और आप अगर बात भी करते हो तो कोई पता नहीं लगा पाएगा कि फोन 4,000 रुपए का है। और इस फोन के बारे में शायद ही किसी को मार्केट में पता भी नहीं है क्योंकि लोग कभी ध्यान ही नहीं देते हैं। और अभी जो Xiaomi का भी फोन Redmi Go आप अगर कंपेयर करते हो तो उससे भी ये फोन कई ज्यादा अच्छा है, कई मामलों में अच्छा है वो फोन उससे। तो आप बताइए दोस्तों कि आपको 4,000 रुपये में ऐसा फोन मिल रहा है जो हैंग ना हो, बार बार लैग ना हो और आपको अच्छी एक बेनिफिट, मतलब आपको डेली यूज करने के लिए बढ़िया रहे। तो छोटे मोटे आप गेम भी खेल सकते हो, गेमिंग भी कर सकते हो, ऐसा नहीं कि गेम नहीं चलेंगे, गेम भी चलेंगे। तो और आप क्या चाहते हो मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। बाकी इसका जो है वो गिव अवे भी चल रहा है। जी हाँ दोस्तों, मैं गिव अवे भी कर रहा हूँ और मैंने जो गिव अवे वीडियो है उसमें आपको लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जाके पार्टिसिपेट कर लीजिए। अगर आपका किस्मत अच्छी रही तो आप इनफोकस का A3 जो आप देख सकते हो मेरे हाथ में, इसको आप जीत जाओगे। मुझे नहीं लगता कि आप जियो फोन 3 को लेकर अभी इतना ज्यादा सोच रहे हो, हालांकि जियो फोन 3 अभी मार्केट में आया भी नहीं है और मे भी अगर फ्यूचर में आता है तो आप लीजिएगा, मैं मना नहीं कर रहा हूँ। लेकिन तब तक आप गलत जगह जाके आप बुकिंग कर रहे हो और पैसे बर्बाद करो, उससे जगह जेन्युइन रिव्यू देख लो यार। और मार्केट में ऐसे फोन भी अवेलेबल है जो आपको 4,000 रुपये तक एक अच्छा फोन आपको प्रोवाइड करा सकते हैं। इनफोकस A3 काफी अच्छा फोन है, मार्केट में देखो आपको मार्केट में मिल जाए या फिर आप डिस्क्रिप्शन में चेक करो, बाई लिंक भी आपको दिया गया है, आप वहां से ऑनलाइन बाई भी कर सकते हो। तो बस दोस्तों फोन कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा और आप इसको फ्री में जीत भी सकते हो। कैसे जीतना है, बस आपको डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो प्रोवाइड है, उस पर क्लिक करिए, इसकी ही वीडियो है और वहां पर जाके कमेंट करिए कि आपको ये फोन कैसा लगा और आप क्या फोन लेना पसंद, मतलब ये जो फोन है वो आप क्या सोचते हो इस फोन के बारे में कमेंट करिएगा। पर आपको कुछ नहीं करना है, कमेंट में लिख देना कि ये फोन आपको कैसा लगा है और इस फोन के बारे में आप क्या सोचते हो और ये फोन आपके फीचर्स जो प्रोवाइड कर रहा है, जो फीचर्स आपको इस प्राइस रेंज में दे रहा है, वो आपको क्या लगता है कि कोई और फोन प्रोवाइड करा पाएगा या नहीं करा पाएगा, कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों अगर आज वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो प्लीज लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। जियो फोन 3 को लेकर परेशान मत होइए, मार्केट में आना होगा तो आएगा। फिलहाल अभी जो भी फोन अवेलेबल है मैं उनके रिव्यूज लाने वाला हूँ, बजट से भी नीचे वाले फोन जो कि एक स्मार्टफोन है और 4,000 रुपये तक मिल रहा है। तो बताइएगा दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आपको बता दें दोस्तों कि अभी तो मार्केट में 4,000 रुपये के फीचर फोन भी आते हैं और आपको वहां पर उस समय में एक स्मार्टफोन मिल रहा है। तो सोने पे सुहागा वाली यहाँ पर बात हो गई, जहां पर आकर आपको ये कह सकते हो कि सोना चांदी के भाव में आपको मिल रहा है। दोस्तों अगर आज वीडियो आप लोगों को पसंद है तो प्लीज लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा क्योंकि मैं रोजाना टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।